Hi guys, welcome to the next video of this daily LRDI practice series, first versus video. Try this at yourself and then proceed on with the rest of the solution. Now, let's start solving this particular set. So this says there are n persons in a colony, right? So total number of people we don't know. Each of whom purchases groceries from one or more among three stores, Cooked Goose, Couch Potato and Basket Case. So there are three sets basically. Let's represent the first one by CG, Cooked Goose. The other is a Couch Potato and the third one is a Basket Case. Now this is very important that everything lies within the sets, because it was clearly mentioned that each of whom purchases groceries from one or more among the three stores. So none wala part is mein kya ho jayega? Zero. Outside there is nothing. Theek hai? Now the number of persons who purchase groceries from CG, CP and BC are 222, 248 and 231, not necessarily in the same order. Now this becomes very interesting ki aapka order nahi bata aapko, right? CG ka kitna hai, it can be anything right now, 222, 248, 231 and so on so forth for each of the three groceries, right? The stores. So we'll have to figure this out ki kiska kya total aa raha hai. Now there are 4 points, let's read them one by one and make the maximum deduction out of them. So the first point, it is also known that the number of persons who purchase from all the three stores is half the number of persons who purchase from exactly two stores. So ye to bahut straightforward hona chahiye. All three stores, this value is half the number of people who purchase from exactly two stores. So this plus this plus this, ye tino ka basically addition karke half jayega kahan pe, ye all three wale region mein. Right now we cannot fit any specific value, but we can retain the logic ki all three wala is half of exactly two, right? So this statement is actually done. The next point B, the number of persons who purchase groceries only from Cooked Goose, this value is half the number of persons who purchase groceries from Basket Case. Now we don't know the order of the three grocery stores, right? It can be anything. 222 bhi ho sakta hai, 248 bhi ho sakta hai, 231 bhi ho sakta hai, koi bhi. But then there are certain conditions like this B part. Isme kya bola? Only Cooked Goose, this wala part. This is half of the total number of people who purchase groceries from Basket Case. Now, number of people cannot be fraction, right? So CG ka ye jo only wala part hai, ye BC ka total ka half hona hai. To kisi cheez ka half, होल नंबर विदाउट फ्रैक्शन तभी आएगा ना जब ये टोटल बीसी का क्या नंबर हो, इवन नंबर हो. सो एटलीस्ट आई कैन से बीसी का जो टोटल है इट इज वन ऑफ द टू, दैट इज आइदर इट इज 222 और इट इज 248. एटलीस्ट इतना बोल सकते हैं, राइट? नाउ मूविंग ऑन द सी स्टेटमेंट, द नंबर ऑफ पर्सन हु परचेज ग्रोसरीज फ्रॉम काउच पोटेटो, द नंबर ऑफ पर्सन हु परचेज ग्रोसरीज फ्रॉम काउच पोटेटो, दिस होल सर्कल is three times the number of persons who purchase from exactly two stores. ये वाला तो ये वाला जो CP का total है, ये exactly two वाले का triple होना चाहिए. Or in other words, I can say exactly two वाला should be one third of the CP. Now CP को ऐसा number होना पड़ेगा जिसका 1/3 एक whole number है. Now again I can check for the values. 222 sum of digit is 3, so this can be divisible by 3. 248 sum of digit is 14, this is not divisible by 3, so this cannot be the value for CP. 231 sum of digit is 6, again it has to be divisible by 3, so it can again be the value for CP. So CP ki two possibilities nikal aa rahi hai, either it is 222 or it is what, 231. It can have both these values. Now कैसे प्रोसीड करेंगे? देखो यहां पे ना एक लॉजिक दिख रहा है अपने को. क्या? सीपी का जो भी नंबर आएगा उसको 3 से डिवाइड करेंगे तो एग्जैक्टली 2 मिलेगा. इट वाज क्लियरली मेंशन. एंड एग्जैक्टली 2 का हाफ क्या है? ऑल 3 है, राइट? दिस वाज द फर्स्ट स्टेटमेंट जो दिया होता. नाउ आई कैन चेक फॉर बोथ दीज नंबर्स कि एंड तक, मतलब एंड तक बोले तो यहां पे ऑल 3 वाले में कहां पे होल नंबर आ रहा है. लेट्स चेक. लेट्स से अगर मैं बोलता हूं कि 222 है तो एग्जैक्टली 2 वाला 2 से डिवाइड करके आएगा, सॉरी 3 से डिवाइड करके आएगा. सो 222 डिवाइडेड बाय 3 कितना आएगा? 3721, 74. एंड 74 का भी हाफ वुड बी 37. इसका हाफ कर देंगे तो 37 आ जाएगा. दैट वुड बी द वैल्यू ऑफ ऑल 3. दिस इज अ पॉसिबल केस, ऑब्वियसली लग रहा है पॉसिबल, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं. लेट्स चेक फॉर द अदर वन, दैट इज 231.
अगर ये 231 हुआ, 3 से डिवाइड करके जब ये एग्जैक्टली 2 देगा तो डिवाइड तो हो जाएगा, उस टाइम ने बोला ही था, बट ये देगा कितना आपको 3721. नाउ द प्रॉब्लम इज 77 बिकम्स एग्जैक्टली 2 एंड एग्जैक्टली 3 एग्जैक्टली 2 को हाफ करके आना चाहिए, बट 77 का हाफ विल टर्न आउट टू बी अ फ्रैक्शन एंड हेंस दिस कैन नॉट बी द पॉसिबल नंबर. तो CP में वी आर ओनली लेफ्ट विद वन चॉइस, दैट इज 222, एंड बिकॉज दिस विल टेक 222 एज इट्स टोटल, सो यहाँ पे 222 कैन नॉट बी देर एंड दिस शुड बिकम इक्वल टू 248, एंड बिकॉज दिस इज 248 एंड ओनली वन वैल्यू इज लेफ्ट, दैट इज 231. तो टोटल आपका बहुत ईजली डिसाइड हो गया है, राइट? लेट्स जस्ट रिमूव दिस अनवॉन्टेड इन्फॉर्मेशन. Now, we'll remember this 74 and 37 because वही आपको आगे की values दे रहा है. So, 222 divided by 3 would be exactly 2, right? So, that would be 74. अभी individual में breakdown नहीं कर पाऊंगा. This is 74, इन तीनों का total. इन तीनों का half would be all 3. So, 74 का half would be 37. So, at least I can write this value. So, this has to be 37. Right? So, we have figured this one out. Now, आगे कैसे proceed करें? देखो यार, एक चीज यहाँ पे ये नोटिस कर सकते हैं, इफ आई जैसे ऐड ऑल द थ्री सर्कल्स, लेट्स से आई रिप्रेजेंट एग्जैक्टली वन एज ए, एग्जैक्टली वन कौन सा होता है, दिस दिस एंड दिस, वी हैव ऑलरेडी डन दिस इन दिस प्रीवियस वीडियो. एग्जैक्टली वन को मैं तीनों पार्ट को मिला के कंबाइन करके ए बोल रहा हूँ. एग्जैक्टली टू लेट्स से मैं बी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, दिस इज दिस दिस एंड दिस दिस की एक्चुअली मैं वैल्यू बताया आपको, दैट इज 74, एंड एग्जैक्टली 3 दैट इज ऑल 3, लेट्स रिप्रेजेंट दिस बाई सी. नाउ ए प्लस बी प्लस सी जैसा कि नॉर्मली एक इक्वेशन बनती है वो आपको नहीं पता, लाइक वही तो एक्चुअली मैं आपका पहला क्वेश्चन भी था, वो नहीं पता, बट अगर मैं इन तीन सर्कल्स को ऐड करता हूँ तो वो वाला रिलेशन तो आपको मिलना चाहिए, कौन सा, ए प्लस टू एग्जैक्टली टू वाला 2 टाइम्स आएगा तो 2b, एंड एग्जैक्टली 3 वाला 3c आएगा. अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा ना, एक बार आप देख लोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, उसमें बहुत डेप्थ में समझाया था मैंने. दीज आर द स्टैंडर्ड इक्वेशंस इन वेन डायग्राम्स, ठीक है, ए प्लस 2b प्लस 3c शुड add up to 231 plus 222 plus 248. ये सब कुछ का एडिशन आ जाएगा. नाउ आएगा कितना, 231, 222 एंड 248. लेट्स जस्ट राइट दिस वन डाउन. सो 231, 222, 248, 600 तो ये हो गया ऐड करके, 30, 20, 50, 50, 40 इज 90. सो दिस बिकम 690. उसके बाद आपका यूनिट डिजिट कितना हो गया, 8, 9, 10 एंड 111. So this becomes 701. So this should add up to 701. Right? Now, इसमें आपको ना एक्चुअली में बी पता है और आपको सी पता है, तो एग्जैक्टली वन तो निकल जाना चाहिए, राइट? एग्जैक्टली वन आपका आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, ए प्लस 2 टाइम्स एग्जैक्टली 2 वाला कितना था, 37 का डबल 74. सो 2 टाइम्स 74 प्लस 3 टाइम्स द मिडिल वैल्यू, दैट इज 37, एंड दिस बिकम्स इक्वल टू 701. कितना आएगा ये, ए प्लस 148 प्लस 37, 3 इज 111 एंड दिस इज इक्वल टू 701. ये एडअप करके कितना आएगा, 48 प्लस 11 इज 59, 259 एंड डिफरेंस विद 701. कितना आ जाएगा, 300 पे पहुंचने के लिए यू हैव टू ऐड 41, उसके बाद 300 के बाद 700 पे पहुंचने के लिए 441 और प्लस 1, दैट इज 442 would be the value of A. Exactly one wala 442. Right? So we have this piece of information. Agar koi ek cheez niklegi na, to baaki bhi nikalna start ho jayega. Okay. Now we have one more condition in this. Ye D wala part. Isko padh lete hain. Then everything will get connected. The number of persons who purchase only from couch potato, only from couch potato is this value, is 8 more than the number of persons who purchase only from basket case, this value. राइट तो अब इसको कैसे फिगर आउट करना स्टार्ट करें. सो क्या हो जाएगा आपका, लेट्स से इसको अगर मैं वेरिएबल के टर्म में लिखूं तो ओनली फ्रॉम काउच पोटैटो वुड बी 8 मोर देन दिस. तो अगर लेट्स से आई रिप्रेजेंट दिस एज एक्स, तो ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस 8. राइट, नाउ कैन आई गेट एनी मोर वैल्यू फ्रॉम ऑल व्हाट वी हैव डन. तो एक बार वापस स्टेटमेंट पढ़ते हैं, एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन अभी भी हमने यूटिलाइज नहीं कर रखा है.
कौन सा? देखो ये फर्स्ट वाला पार्ट तो आपने पूरा यूटिलाइज कर लिया 37 और ये 74 बनाने में. द नंबर ऑफ पर्सन्स हु परचेज फ्रॉम ओनली कुकगूस, ये वाला पार्ट आपको एक्चुअली में पता है. ओनली फ्रॉम कुकगूस इज हाफ द नंबर ऑफ पर्सन्स हु परचेज ग्रोसरीज फ्रॉम बास्केट केस. तो बास्केट केस का टोटल 248 है. सो दिस वाला ओनली कुकगूस विल बिकम 124. नाउ व्हाई दिस इज वेरी क्रूशियल टू दिस, बिकॉज 124 प्लस एक्स प्लस 8 प्लस एक्स वो आपने जस्ट निकाल रखा है, दैट इज 442. सो एवरीथिंग विल गेट फिगर्ड आउट. सो 124 प्लस एक्स प्लस 8 प्लस एक्स कितना हो जाएगा 2x प्लस 124 प्लस 8 वुड बिकम 132 एंड दिस शुड एड अप टू 442. दैट मींस 2x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दिस वुड बी 10 310 एंड x वुड टर्न आउट टू बी 155. तो दिस x वुड बी 155 एंड x प्लस 8 वुड बी 163. तो एग्जैक्टली वन वाले आपने तीनों नंबर निकाल लिए, राइट. नाउ कैन आई गेट एनी मोर नंबर्स फ्रॉम दिस, लेट्स चेक. अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करो कौन सा स्टेटमेंट आपका बच गया, कैन आई डू समथिंग फ्रॉम दिस दिस पार्ट. द नंबर ऑफ पर्सन हु परचेज ग्रॉसरीज फ्रॉम काउच पोटेटो, दिस 163. ओके 163 इज फ्रॉम काउच पोटेटो, सॉरी ये तो हमने यूज कर लिया, दिस इज 74. नाउ कैन आई गेट एनी मोर नंबर्स फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सिनेरियो, नाउ लेट्स चेक. नाउ अब कैसे वैल्यूज फिगर आउट कर सकते हैं, वी आर ओनली लेफ्ट विद दीज थ्री वैल्यूज, कैसे सोचना चाहिए. जैसे लेट्स से इफ आई लेट्स से सपोज लेट्स से दिस इज ए दिस इज बी एंड दिस इज सी. इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है ना, आपको एक्चुअली में स्टार्टिंग से क्या पता है, ए प्लस बी प्लस सी. यू नो ए प्लस बी प्लस सी क्या है, ए प्लस बी प्लस सी क्या है, एग्जैक्टली टू, एंड एग्जैक्टली टू वाला नंबर कितना है आपका 74. फ्रॉम दिस आई ऑल्सो एक्चुअली नो दिस ए प्लस बी. क्यों पता है मेरे को ए प्लस बी, बिकॉज दिस होल सर्कल इज नाउ नोन. 231 है, उसमें से 124 एंड 37 सब्ट्रैक्ट कर दोगे आपको ए प्लस बी मिल जाएगा, एंड बिकॉज ए प्लस बी इसमें प्लग इन कर देना है तो उससे आपको क्या मिल जाएगा, सी मिल जाएगा, राइट. तो दिस इज वेरी सिंपल नाउ. सो 124 प्लस 37 सो कितना हो जाएगा ये 161 व्हेन डिडक्टेड फ्रॉम 231 वुड गिव यू व्हाट 70. सो ए प्लस बी कितना आ गया आपका 70, एंड दैट मींस ये सी का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, बिकॉज ये 70 है तो ये हो जाएगा. So this C's value is known to us. This is 4. Now we can actually figure out both A and B because circle ka values aapka known hai. Aur usko kar lete hain. To 163 plus 37 plus 4. 37 plus 4 is what? 41. 163, 41. This would be 204. 204 और 222 का difference. That would be 18. So this would be 18. And finally, what about B? इसको भी कर सकते हैं. तो A plus B आपका मिला के 70 बनना था. ये 18 है, सो दिस वुड टर्न आउट टू बी 50, राइट. सो ये हो गया आपका सारे वैल्यूज, एंड यूजिंग ऑल दीज इंफॉर्मेशन वी कैन एक्चुअली गो अहेड एंड सॉल्व ऑल द प्रॉब्लम्स. नाउ लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग द प्रॉब्लम. सो पहला क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ n? तो बेसिकली आपको n क्या था, वो टोटल नंबर ही तो था, तो आपको इन सबका क्या चाहिए, एडिशन चाहिए. तो कैसे ऐड करा जाए, सिंपली 231 ये पूरा सर्कल है, सो 231 प्लस इस सर्कल के बाहर बस काउंट कर लो, सो 155 प्लस 4 159 दिख रहा है, और फाइनली ये 163. लेट्स ऐड दिस, सो 211 400 ये हो जाएगा, फिर 30 50 और 60 60 50 110 110 and 30 130 140, और फाइनली 9 10 13, सो दिस इज 13. सो 540, सो दिस बिकम्स 540 प्लस 13, दैट इज 553. This is the answer to the first problem, 553. Now let's move to the second problem. What is the number of persons who purchase groceries from Cookgoose and Basket Case but not from Couch Potato? Right, simple hai. CG and BC mein aana chahiye but not from Couch Potato. Hence 52 is our required answer. Third problem, what is the difference between the number of persons who purchase groceries only from Basket Case? So who purchase groceries only from Basket Case and the number of persons who purchase groceries only from Cookgoose. Difference chahiye. So Basket Case ka only wala 155 and Cookgoose ka only wala 163. So 163 and 155 difference would be 8. Right. Let's move on to the final problem. Among the persons who purchase groceries from Cookgoose,
What is the number of persons who purchase from at least two stores? So we have to count from the cooked goose wala part, right? Among the persons who purchase groceries from cooked goose. Isme se, cooked goose me se, what is the number of persons who purchase from at least two stores? So you have to add up this 18 also, this 52 also, and this 37 also. Because at least two stores hai, so 2 wala bhi chalega aur 3 wala bhi chalega, but it has to be a part of this CG. So 18 plus 52 was 70 tha, 70 and 37, this would turn out to be 107, right? And that becomes the answer to the final problem. So I hope you understood this set. If you have again any doubts, you can just put down in the comments. Thank you.